जय गुरु जी संगत जी। जैसे पापा ने बहुत शेयर किया जो ब्यूटीफुल जर्नी विद गुरु जी, माई जर्नी आई वुड से इन दिस फिजिकल फॉर्म विच आई काइंड ऑफ नो ऑफ, इट स्टार्टेड इन 96 व्हेन आई मेट गुरु जी इन चंडीगढ़। इट स्टार्टेड विद दिस फ्रेंड ऑफ माइन, so she just happened to mention to me that Vimi, I met this Guruji and we were coming from Chandigarh to Delhi. I remember there were no direct flights to Bombay. So I said, yeah, I said, you met Guruji, why didn't you take me along? So she said, doesn't matter, next month when we go to Chandigarh we'll do that. And ka theek hai, to main Guruji ke paas agle mahine hum Chandigarh pahunch gaye. But let me just take you back a bit. I, as a kid, you know, I had this habit of looking at the stars in the sky. I would just gaze and I would have some kind of interaction. Hota na, jo man mein kuch baat chalti hai, vartalap chalta hai, but I don't know what it was, but it was beautiful. I would always look at the stars in the sky since childhood. So I was seeking for a guiding light. It was always in my heart. I never shared that with anyone. So I when I met Guruji the first time, Guruji Gaddi pe baithe hue, it was in Sector 33, Chandigarh. And as soon as I reached the door, I saw him and I could hear very loudly, this is your guiding light, this is your guiding light. Honestly, at that time, I didn't realize what it meant to me. But achha laga tha, bahut achha laga. Guruji, as we all know, is very, very simple. मतलब आपको उस टाइम में था कि आपको मत्था टेकना है, टेको नहीं टेकना, बैठ जाओ. गुरुजी में कोई रूल्स, कोई रेगुलेशंस, कुछ भी नहीं था, बट थिंग्स वुड हैपन एंड वेरी ब्यूटिफुली. So I went and I touched his feet. And the first thing he says, Kalyan kita. Apne maa-baap tu leke hain, bade changi hai. And honestly, I didn't believe what he said. I said, how does he know? Because main to pehli baar aa rahi hoon yahan pe. Of course, he read my mind and he knew Jani Jan that he is. He says, main keh raha na, bade changi aatma hai dono. Ethe leke aa. It was like a hukum. And I said, ji Guruji. And I sat next to his feet. I think next couple of hours, all I did was I just cried. बस रोना निकलता जा रहा था, मुझे नहीं मालूम वो क्या था, but वो रोना ही निकलता जा रहा था. It was very blissful, very beautiful, very calming. तो हम बैठे रहे, चाय प्रसाद हुआ, बहुत सिंपल था, वहाँ सिर्फ चाय प्रसाद होता था, सिंपल लंगर प्रसाद होता था. और फॉर्चुनेटली मोबाइल्स नहीं होते थे, बट लेटर मोबाइल्स भी आए, बट पीपल वर, आई थिंक इट वॉज जस्ट थिंग्स वर हैपनिंग. इट वॉज आई वुड से अ वेरी very disciplined way, which was all around. We didn't have to say ye mat karo, wo mat karo, idhar mat karo, baatein mat, kuch nahi hota tha us time. So it was very beautiful journey, but there was something which was happening. I think wo subtle level pe bahut kuch hota rehta tha jab Guruji ke paas jaate the ya Guruji se hum baatein karte the. So it became a routine. Whenever I was in Chandigarh, we would, of course, you know, he's very close by. We were in Sector 21 those days, aur wahan se 33 was just barely 10 minutes away. So jab hum jaate the, first thing evening, we didn't want to do anything, we would just go to Guruji. So hamare parents ki life bahut hi social rahi hai, like both of them were working parents, plus we would have formal dinners every probably second day, third day, every now and then. But jab Guruji se mulaqat hui, all that stopped for mummy papa, because I was living in Bombay then. And but whenever I went, I knew, I said, are shaam ko matlab kuch hota hi nahi, unko kahin jaise तड़प होती थी कि यू हैव टू, इट वाज अ पुल, सो दे वुड जस्ट गो टू मीट गुरुजी, स्पेंड व्हाटएवर आवर्स, यू नो, तब इट वाज 7 डेज अ वीक दोस डेज, इट वाजंट लाइक यू नो 4 डेज 3 डेज और व्हाटएवर. सो मेहर थी मालिक की, आई वुड से ही वुड कॉल हिज संगत एवरी डे, ब्लेस करते रहते थे हर टाइम. बहुत सुंदर रूप, मैं उनको बहुत देखती रहती थी. ईजी नहीं होता था इन द सेंस दैट उनकी ऑरा, उनकी एनर्जी, और यू नो इट वुड जस्ट कीप यू एलिवेटेड. So whenever I would, you know, one of the times I was sitting there and I was just, you know, जैसे निहारते हो, इनका वो इतनी सुंदर कैसे हो सकता है कोई, you know, it's like he was in physical form, but he definitely wasn't a physical being. He was above and beyond. So मैंने उनको देख रही थी, suddenly I saw a shivling appeared on his forehead. And I had another look, I said, like ये कौन है? नहीं समझ आती थी. And he put his hand on his forehead and smiled. And I just told him in my mind, I just said, Guruji, please अच्छे से देखने तो दो,
उन्होंने फिर हाथ हटाया. इट वॉज लाइक यू नो वी आर हैविंग कॉन्वर्सेशन, लाइक मैं सोच रही थी और वो कर रहे थे. मैंने कहा एक मिनट अच्छे से शिवलिंग तो देखने दो गुरु जी. उन्होंने हटाया हाथ, बहुत क्यूट स्माइल दी एंड फिर वापस हाथ रख लिया. सो दिस इज लाइक इट इज हैपनिंग. पर उस वक्त यू नो यू यू जस्ट गो ब्लैंक, यू वुड रिएक्ट टू मच, यू वुड नो व्हाट्स हैपनिंग एंड यू वुड एक्चुअली फॉरगेट लॉट ऑफ थिंग्स देयर. सो वन ऑफ द टाइम्स यू आर सिटिंग एंड यू नो हाउ गुरु जी वुड कॉल संगत हाथ दबाने के लिए पैर. वो एक्चुअली हमारे 90% कर्म, ही यूज टू से दैट कि मैं 90% आपके कर्म अपने ऊपर ले लेता हूँ, पर 10% आपको भुगतते हैं. बट दैट टाइम आई डिडंट रियलाइज दैट आई फील हमें तो वो भी छूते नहीं है, वो 10% भी नहीं. आई वुडंट से नॉट इवन 1% वी गो थ्रू इट विद हिज मेहर, विद विद हिम अराउंड एंड विद हिज ब्लेसिंग्स. आई डोंट थिंक वी गो थ्रू दैट बिकॉज लॉट्स इज हैपनिंग. आई विल नॉट से बहुत कुछ हुआ हमारी जिंदगी में भी, बट नथिंग रियली टचेज यू. He just keeps you, he gives you that strength from within. Where it comes from, we know it's only him, no one else. I would say our family is alive because of him. Otherwise, probably we have gone through a lot. All of us have issues, I guess, but we've gone through a lot in life. And unke hone se, jo unki meher se hame zindagi mili hai, wo bahut bahut sundar ho gayi hai, bahut sundar. एक बार हम ऐसे बैठे हुए थे तो गुरुजी ना संगत को बुलाते, तो मैंने भी मन में कहा गुरुजी आप सबको बुलाते हैं, आप बहुत बायस्ड हो, मुझे क्यों नहीं बुलाते, मुझे भी आपके चरण यू नो छूने का मौका चाहिए या यू नो थोड़ा सा सेवा का मौका चाहिए. आई माई थॉट गॉट ओवर एंड ही कॉल मी, आजा आजा मैं पता है मैंने पता है तू मेरे हाथ दबाने आज इतने आ जा. सो आई ही कॉल मी एंड आई प्रेस हिज हैंड्स फॉर लाइक मे बी 5 मिनट्स एंड बिलीव मी संगत जी आफ्टर दैट, मतलब एक तो वो छू के तुम्हें मतलब एकदम ट्रांस में चले जाते हो. आई थिंक इट इज दैट देन. और 2-3 दिन तक तो हाथ से खुशबू ही नहीं गई. एंड एक्चुअली रियली थॉट ऐसा, अब तो मैं नहीं नहाने वाली, मेरे हाथ से खुशबू ना चली जाए, बट वो खुशबू रही, 2-3 दिन खुशबू रही. इट वॉज रियली ब्यूटिफुल एंड पीसफुल. सो वन ऑफ द टाइम्स वी वर सिटिंग एंड गुरु जी ना संगत को बाई आई थिंक 10:30-11 छुट्टी दे देते आफ्टर लंगर प्रसाद. दिस वॉज इन चंडीगढ़ अगेन आई एम टॉकिंग अबाउट. एंड ओनली फ्यू संगत वुड बी you know left behind and I would always tell him say guruji aap hame kyun bhaga dete ho, hamara bhi man karta hai. Man nahi karta tha, you know, before langar prasad we would, I mean I would like to sit right in front before langar prasad. After langar prasad we would all be, you know, wash our hands and just be hiding behind pillars because ab chutti de denge guruji, hame dekhenge chutti denge, aur hame kisi ko jaane ko man nahi karta tha. So one of the times we were sitting and papa ko chutti de di thi. So papa very you know in a very unhappy mode he went home. Mama was there, of course, my friend, I remember, Rosie was there, I was there. I think we were 20, 25 of us in Sangat. And Guruji went inside his room and he came out, you know, he changed into his comfort wear, like I would say, you know, I think he was wearing shorts or track pants, I don't recollect. So, wo chola se nikal ke and he was sitting and like how, you know, jaise sab baithte hain friends ki tarah, he was just lying on the floor, on the carpet. And we were just sitting around him and talking very mundane stuff. Honestly, Sangat ji, nahi pata tha ki hum Prabhu ke Rab ke saath baithe. Nahi maloom tha us waqt. So it was beautiful. Hum baithe rahe, baatein karte rahe. I still remember his, you know, beautiful smile. Hum pata nahi kya baatein kar rahe the. Mujhe to, I really wish I remembered some of it. Maybe one day I will. So we were sitting around 2:30. He looked at the watch. He says, "Chalo, sair karan chaliye si." Lake te. And that's my favorite place for a walk. So we all went. He said, चाय तो बिस्किट ले रहे ना, पिकनिक हो जाएगी साड़ी. वी आर वेरी थ्रिल्ड. आई थिंक फ्यू कार्स, वी गॉट इनटू द कार्स एंड वेंट टू द लेक. नाउ संगत जी, आई वॉक वेरी फास्ट बाय डिफॉल्ट. आई मीन फॉर मी वॉकिंग स्लो इज एन एफर्ट, बट आई वॉक प्रीटी फास्ट. सो दैट डे व्हेन वी वर वॉकिंग आई रिमेंबर गुरु जी वॉज इन द मिडल, आई वॉज ऑन वन साइड एंड माई फ्रेंड रोजी वॉज इन द अदर साइड एंड वी वर वॉकिंग. सो वॉक आई वुड से वी वर रनिंग एंड गुरु जी, I had heard through Sangat that Guruji doesn't walk on the earth, he walks above the earth. But I never believed it then. So that day when we were walking, and I clearly remember, recollect my mother coming behind, and you know, although she had the issue of slip disc, etc., but she was walking very, I still remember my mother very clearly. बहुत तेज चल रहे थे, मामा भी तेज थे, और गुरुजी ने कहा था तू आंटी राम ना लाएं, तेज नहीं चले जाना. But my mother was walking very fast, I still remember it. So anyway, we were walking, and suddenly it starts raining. I can see the rain, it's all wet, but not a drop of rain on us, not a drop. And I just
couldn't believe it for a minute, and I looked at my friend, you know. So I asked in gestures, more in gestures than in in words. I said, "रोजी हमारे ऊपर बारिश रोजी बारिश आ रही है और हमारे ऊपर एक बूंद भी नहीं." सो देन आई लुक्ड एट गुरुजी, ही वाज लाइक जस्ट नेक्स्ट टू अस बिकॉज ही वाज होल्डिंग अस लाइक हाउ यू होल्ड योर फ्रेंड्स, लाइक गुरुजी इन द मिडल एंड यू नो यू होल्डिंग अ ही वाज होल्डिंग अस बाय द वेस्ट एंड कैसे साइड से पकड़ते हैं वैसे उन्होंने हमें पकड़ा हुआ था और हमने उनको पकड़ा हुआ था. आई थिंक उनकी मेहर थी कि हम उनको छू पाए. और अब मैंने जब गुरुजी को देखा तो मुझे अभी तक उनका यू नो फेस याद है वेरी क्लियरली कि बुद्धू तुम्हें पता ही नहीं तुम किसके साथ चल रहे थे. अब पता चला अब क्या आफ्टर लिटल वाइल आई गॉट वी गॉट टू नो दैट ये तो रबों के रब के साथ थे, बस मालूम नहीं था कि रबों के रब है हमारे. तो हमने पूरा लेक पे आई थिंक अराउंड 2.5 किलोमीटर वी वॉक वेंट एंड केम बैक एंड देन गुरुजी सैट ऑन द पैरापेट वहाँ साइड पे बैठे हुए थे और उन्होंने अपने क्रॉस लेग करके ना ऐसे शूज ऊपर देखे. तो मैंने देखा उनके शूज इतने साफ लग रहा था आपने बॉक्स से अभी निकाले हैं. सो आई आई वॉज इट फॉर मी इट वॉज इन माई हेड ओके हैंस प्रूव गुरु जी डजंट वॉक ऑन दी अर्थ ही वॉक्स अबाउट दी अर्थ बिकॉज शूज पे ना मिट्टी ना कुछ भी नहीं इट लाइक ब्रांड न्यू शूज. देन ही आस्क्ड मी ही सेज एले एले मेरे जूते सूंघ आई स्मेल हिज यू नो शूज एंड इट वॉज इतना खुशबू इतना फ्रेग्रेंस एंड एंड सर झुक जाता था वो हो जाता था करना नहीं होता था इट वुड जस्ट हैपन. देन ही लिफ्टेड हिज टी शर्ट अ बिट एंड ही आस्क्ड माय माँ ही सेज एल एस मम्मी को स्टाइलिश आंटी कहते थे स्टाइलिश आंटी एल एस मेरी तो नहीं सूंघ. एंड संगत जी इतनी खुशबू लाइक आपने होस पाइप में पता नहीं कितनी परफ्यूम बॉटल्स तोड़ दी हूँ वैसी खुशबू गुरु जी के उसमें नेवल से आती थी. एंड ऑनेस्ट आई जस्ट आई डोंट नो हाउ टुडे वेदर आई कैन डू इट और नॉट बट दैट डे आई टच्ड हिज स्टमक विद माय एंड इट वाज लाइक यू नो हाउ अ बेबी बॉडी इज बेबी स्टमक इज सो टेंडर सो फ्रेजाइल दैट वाज हिम. सो उस वक्त नहीं पता था सर झुका हमने फिर बैठ के थोड़ी देर गप्पे मारी और आई थिंक अराउंड वी आवर्स ऑफ मॉर्निंग 4:35 हमें आज्ञा मिली कि अब घर जाओ. उनका वो मेरे ख्याल ध्यान में चले जाते थे आई डोंट नो एग्जैक्टली बट जो संगत बहुत उनके करीब रही है बहुत टाइम और ज़्यादा बिताया है आई एम श्योर उनको ज़्यादा पता होगा बट वॉट एवर लिटिल वी एक्सपीरियंस्ड सो इट्स बिन वेरी ब्लिसफुल जर्नी ही स्टिल अराउंड. वो उस टाइम में कहते थे कि मैं चांद में दर्शन दूंगा सुना था मैंने बट ऑफ कोर्स लाइक आई सेड वी डोंट रियली बिलीव हिम. वी डिड बिलीव हिम आई वुडन्ट से डिडंट बिलीव हिम डिड बिलीव बट कई बार होता है ना तुम्हें देखना होता है कुछ चीजें यू वांट टू एक्सपीरियंस दोस प्रोबेबली. सो हम एक बार हम ये बॉम्बे की बात है आई एम जस्ट फास्ट फॉरवर्डिंग अ बिट एंड टेलिंग यू दिस वी वर सिटिंग इन आई वाज इन माय रूम एंड माय सिस्टर लाइक वी वुड हैव अ डिनर बाय 5:30 इन द इवनिंग एंड देन वी वुड स्विच ऑफ आवर फोन्स बिकॉज वी लव रीडिंग. सो शी वाज इन हर रूम आई वाज इन माय रूम एंड ऐसे लेटे हुए थे और सडनली आई सॉ आई कुड सी द स्काई एंड आई सॉ द मून फुल मून एंड आई सॉ देयर वाज सम काइंड ऑफ फिगर. आई गॉट अप फ्रॉम माय बेड एंड आई जस्ट सॉ एंड मेरा सर झुक गया आई कुड सी गुरुजी. आई सेड वाओ थैंक यू गुरुजी आपने दर्शन दिए बहुत बहुत शुक्राना. इन द मीनवाइल माय सिस्टर कम्स टू माय रूम एंड शी सेड डिड यू सी फुल मून टुडे. आई सेड या एंड शी हैड अ स्माइल ऑन हर फेस एंड आई सेड डिड यू सी व्हाट आई सॉ. शी सेड गुरुजी. आई सेड या. आई सेड टेल मी द प्रोफाइल एंड वी शेयर्ड इट वाज द सेम प्रोफाइल. सो इन द मीनवाइल देन वी स्विच्ड ऑन द फोन एंड व्हेन वी स्विच ऑन द फोन वी कुड यू नो दे वर इन आर कपल ऑफ ईयर इन कपल ऑफ ग्रुप्स दैट टाइम एंड संगत तो सही गुरु जी चांद दर्शन दे रहे हैं ले लो जल्दी से यू नो उनकी दर्शन कर लो. सो वी रियलाइज यू नो वॉट ही यूज टू से वी एक्चुअली सॉ इट. बहुत कुछ बोला उन्होंने बहुत माड़ा टाइम आएगा जुड़ के रहो संगतें जोड़ो बस एक कहते थे संगतें जोड़ो और संगत प्यार से जुड़ती है और कोई यू नो इफ यू टेल देम ये करना है वो करना है नो नो बडी रियली यू नो पीपल विल नॉट बिलीव टिल दे एक्सपीरियंस बट थिंग्स हैपन ही इज अराउंड वी फील ऑफ कोर्स आई मिस ऑनेस्टली आई मिस हिज फिजिकल प्रेजेंस. वो कुछ और ही था आई डोंट इवन नो हम इतना करीब जा पाएंगे मुझे कुछ नहीं पता बट आई नो आई डू मिस हिम बट आई फील हिज प्रेजेंस ऑल द टाइम लाइक एवरी स्टेप लाइक उनसे बातें करो लाइक ही यूज्ड टू से तुम मेरी स्वरूप से बातें करोगे तब नहीं आती थी समझ बिकॉज ही वॉज राइट देयर इन फ्रंट ऑफ अस. सो इट्स बीन वेरी वेरी ब्यूटिफुल जर्नी विद हिम. एक बार बहुत फनी इंसिडेंट हुआ माई सिस्टर आई थिंक दिस इज प्रॉब्ली 4-5 ईयर्स अगो. माई सिस्टर एंड आई लिव इन बॉम्बे सो वी वर जस्ट इन अवर रूम एंड यू नो वी हैड सम रेनोवेशन ऑन वी काइंड ऑफ स्ट्रेस्ड अबाउट समथिंग एंड सडनली वी यू नो वी हैड अ फाइट विच इज अ वेरी रेयर थिंग वी डोंट रियली फाइट वी कम्युनिकेट. एंड उस दिन जब हमारी लड़ाई हुई
इतनी देर में एक फोन आता है, एंड यू आर फाइटिंग, यू विल नेवर पिक अप अ फोन, बट इट जो जस्ट सो हैपेंड माय सिस्टर पिक्ड अप द फोन, एंड दिस वी हैव मेहर आंटी इन बॉम्बे, शी सेज गुरुजी कह रहे हैं बहनों को बोलो लड़ना बंद करें और यहाँ सत्संग में आ जाएं. व्हाट वुड यू बिलीव, थिंक ऑफ दैट. वी ड्रॉप्ड एवरीथिंग एंड वी जस्ट क्विकली गॉट रेडी एंड वी वर एट द सत्संग. सो ही मतलब हर छोटी चीज का वो इतना ख्याल रखते हैं. आप मन में सोचो वो होता है, सोचो भी ना तुम चीजें सोच नहीं सकते, वो मिलती हैं उनकी ब्लेसिंग से, सिर्फ उनकी मेहर से. मैं जब बॉम्बे आई थी, जब गुरुजी ने चोला छोड़ा था, तो मैं मिस तो बहुत करती थी, अभी भी करती हूँ, ऐसा नहीं है, बट सम काइंड ऑफ प्रेजेंस आई फील, यू नो ही इज अराउंड, आई नो दैट. सो वंस यू नो आई वुड टेल हिम, गुरुजी मैं आई वुड गो फॉर माय वॉक्स एवरी इवनिंग, आई वुड टेल गुरुजी, गुरुजी मेरे आई नीड अ हग फ्रॉम यू, लाइक मुझे एक चाहिए हग. एंड फॉर मी इट वाज अ येलो बटरफ्लाई, यू नो इट वुड जस्ट, आई वुड थिंक ऑफ इट, अ येलो बटरफ्लाई विल कम मेक एन एट अराउंड माई बॉडी एंड गो. इनवेरेबली इट वॉज हैपनिंग. So I said, "Oh, thank you." I would just say, "Shukrana, thank you so much, Guruji." You know, you would feel nice, and of course, your energy, your subtle level, बहुत कुछ बदल जाता था उनकी presence. So ऐसे में एक बार जा रही थी. I was in Chicago, I remember, and I was talking to, I was just, you know, from the hotel to the airport, it's like 20-25 minutes drive, and I was telling Guruji, "Guruji, मुझे आप please darshan दे दो. For me, it's yellow butterfly. Normally, I'm listening to, you know, shabads. जब से एक्चुअली मैं पहले ना मुझे बहुत व्हेन आई वाज अ किड ग्रोइंग अप आई वुड ऑलवेज लिसन टू इंग्लिश म्यूजिक. आई वाज वेरी फॉन्ड ऑफ इंग्लिश म्यूजिक एंड बट एवर सिंस वी मेट गुरुजी, जो शब्द से इतना प्यार हो गया कि और मैं इंग्लिश म्यूजिक गाती हूँ 5 मिनट में आई एम बैक टू शब्द. सो व्हेन आई वाज गोइंग इन शिकागो फ्रॉम द होटल टू द एयरपोर्ट, मैं शब्द सुन रही थी और पर मैं नॉर्मली आई वुड क्लोज माई आईज, बट दिस टाइम आईज ओपन, आई एम लुकिंग फॉर वन बट येलो बटरफ्लाई विल गिव मी दैट यू नो किक, आई वुड से कि वाओ गुरुजी इज अराउंड मी. एंड आई वाज प्रॉब्ली यू नो वन ऑफ द वेरी रेयर टाइम्स व्हेन आई वुड फील लो, आई डिडंट सी एनी बटरफ्लाई, आई वाज डिजेक्टेड वेरी. सो आई सेड गुरुजी क्या आपने दर्शन भी नहीं दिया, एंड जस्ट इन माय हेड वी रीच द एयरपोर्ट, वी चेक इन द बैगेज एंड ऑल. नाउ वी आर वॉकिंग, आई वाज वॉकिंग अ फ्रेंड ऑफ माइन एंड you know on the I think it was just beginning of the jetty, suddenly this friend of mine says oh my god, yellow butterfly in the jetty. Sangaji, I've never seen, all these years I've never seen a butterfly in the jetty in the aerobridge ever, but ekdam yellow. And I knew it is his presence, his way of showing that I'm around. That I don't think that day I could just even you know rest in the flight. It was like I was so elevated, so full of energy. So वो अपनी ऐसी presence दिखाते रहते हैं और अक्सर दिखाते हैं उनकी. हम इन जब भी हम बात कर रहे थे in Bombay, we stay on the 6th floor, हम बात कर रहे होते हैं, एक butterfly आपकी उड़ के बाहर आनी ही आनी, तो मतलब वो कहते हैं मैं सोच सुनते हैं, हर पल सुन रहे हैं हमारी बात, हर पल. कौन कर सकता है, सिर्फ रबों का रब, जो इतनी संगतों को, इतनी संगतों का इतना इतना प्यार देते हैं, इतना इतना ख्याल रखते हैं. मतलब आप छोटी से छोटी चीज आप सोच सकते हो ना. अब वेरी रिसेंटली आई टेल यू अनदर रीसेंट वन, व्हिच आई थिंक प्रॉब्ली 2-3 मंथ्स अगो, व्हेन द यू नो मॉनसून रिसीड हो रही थी बॉम्बे में, एंड इट वाज रेनिंग बॉम्बे में, यू नो हाउ रेन्स कैन बी. सो इट जस्ट सो हैपन वी हैव लिटिल इशू इन अ बिल्डिंग वेयर द यू नो वाटर फ्रॉम द टेरेस जस्ट सीप्स इनटू अ बिल्डिंग, इनटू अ हाउस, इनटू अ फ्लैट. सो there was water in one of the rooms which never had leakage, and it was leaking, it was like raining in the house. I said, oh Guruji, you know, and I know, you know, our people around us just trouble us, they think all the water in the building comes from our house for whatever reasons, I don't know. So I had given letters to my society that, you know, get the terrace repaired because it's coming into my house, and you know, invariably earlier even the part of ceiling so many times it's fallen because of this. So now that day when I saw the water coming in and my helper was saying, didi kya ho gaya itna pani, I said, now you clean it, what else can you do? So and very casually, Sangaji, I just very casually said, Guruji tusi sambhalo, mere bas ki baat hi nahi hai, you know. Fir koi bolega ya kya ki बारिश हो रही है, टेरेस से आ रहा है, वी ऑल नो इट, बट समहाउ पीपल लाइक टू ब्लेम सर्टेन पीपल, सो व्हाटएवर रीजन, आई सेड गुरुजी तुसी संभालो, मेरे बस की गल नहीं. सो आई गेव द लेटर इन द सोसाइटी एंड आई केम बैक. इवनिंग देयर वाज अ सत्संग, सो आई वेंट फॉर माय सत्संग, एंड दैट नाइट संगजी इट पॉड कैट्स एंड डॉग्स, इट रियली पॉड. इतनी बारिश रात को 10 बजे शुरू हुई टिल वी आवर्स ऑफ मॉर्निंग. नाउ 2:30 व्हेन आई कम बैक होम, 2:30 इन द नाइट, I entered that. I said, oh, I didn't even remove my bag. I went straight to that room. Sangaji, not, and, sorry, I forgot to tell you. The moment I told Guruji, Guruji, tusi sambhalo, I get a message, tu chinta na kar, ye zimmedari meri.
मैंने कहा ओ थैंक यू गुरु जी, दैट वॉज इट. सो वैन आई कम बैक इन द नाइट एट 2:30, आई स्ट्रेट गो टू दैट रूम. संगत जी, नॉट अ ड्रॉप ऑफ वाटर इन दैट रूम, नॉट अ ड्रॉप. एंड नेक्स्ट मॉर्निंग वेन माई हेल्पर कम्स, जी से दीदी क्या हुआ, काम हो गया, ये तो एक बूंद पानी, मुझे लगा पानी कमरा पूरा पानी से भरा होगा. मैंने कहा ये मेरे गुरु जी है, उनकी मेहर. संगत जी, नेक्स्ट डे ऑनवर्ड्स शी स्टार्टेड गेटिंग फ्लावर्स फॉर गुरु जी, बिकॉज शी डजंट नो मच अबाउट गुरु जी एंड शी इज वन ऑफ दोस की टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी काम करो भाग जाओ. बट एवर सिंस हाउ शी, इट्स हर जर्नी आई नो, बट वो कैसे कनेक्ट होगी, वो गुरु जी के लिए फूल लाने लगी हर रोज. उसको कहती मुझे दीदी मैं बहुत घर में काम करती हूँ पर मुझे यहाँ की पता नहीं बहुत शांति, मेरे मन में कोई ख्याल नहीं आता, नहीं तो मेरे बहुत ख्याल आते रहते हैं मेरे मन में. सो उनके साथ आई वुड से वो सत्संग में जब हम आते हैं, हम रियलाइज करें या ना करें, गुरु जी सटल लेवल पे बहुत कुछ कर रहे होते हैं हम सबके साथ, बहुत कुछ. वो एक ही चीज कहते हैं, तुसी इत्थे आओ मैं तुहाडे काम, तुसी इत्थे आके, तुसी इत्थे आओ मैं तुहाडे काम करांगा. नहीं आती थी समझ उस वक्त इजिली, बट अब आती है. अब क्या, अब तो काफी टाइम हो गया कि बहुत कुछ समझ आ गया. वी हैड अ टफ लाइफ, यू नो, वी अनफॉर्चुनेटली वी लॉस्ट अ ब्रदर इन 2018. इट वॉज वेरी पेनफुल, बट वी ऑल्सो नो दैट गुरु जी ने उसको बहुत बार बचाया. सो आई वुड से एक्सटेंशन दी थी एंड उनकी मेहर है कि हम अपने आप को संभाल पाए, उभर पाए, नहीं तो we didn't even think we didn't want to live, honestly we didn't want to. So mama, especially parents ke liye losing a child is the toughest. But kaise guruji ne sambhala ye sirf mama ke liye bahut mushkil tha, because mama had some issue. Unko bhaiya ke jaane se I think takriban 1 saal pehle, 1 saal pehle unko kuch aisa neuro ka issue ho gaya ki unka, you know, unka haath twist ho jata tha, aur twist hoke एकदम उनका हाथ सिर पे चला जाता था, राइट हैंड. और बात, और मम्मी की ऑल हर लाइफ शी इज नॉट इवन ब्रोकन वन मग और अ ग्लास, कभी नहीं किया. बट दैट पर्टिकुलर टाइम आई थिंक उनसे मैक्सिमम मग्स और ग्लासेस जो भी हाथ में चाय होती थी, सडनली इट वुड, शी वुड जस्ट लूज ग्रिप, इट वुड जस्ट फॉल. समटाइम्स शी इज अनफॉर्चुनेट, शी इज गॉट, यू नो, दैट लिटिल बर्न बिकॉज ऑफ ऑल दिस. वो होता था और हाथ सर पे चला जाता था. बहुत दुख लगता था एक माँ को दे, अपनी किसी को भी देखकर, पर स्पेशली अपनी मदर को देखकर बहुत पेन होता था कि क्या करें. हमने बेस्ट ऑफ न्यूरोलॉजिस्ट दिखाए चंडीगढ़ में, यू नो, 1, 2, 3 सब दिखाए, और सबने आई वुड से उन्होंने इंकी पिंकी पोंकी खेला, क्योंकि कोई कहता डिमेंशिया है, कोई कहता अल्जाइमर्स है, कोई कहता पार्किंसंस है, कोई कहता एपिलेप्टिक अटैक है. आई थॉट इन टू दिस डे एंड एज वी कैन प्रॉब्ली गेज बेटर, बट वट एवर इट वॉज, ही शी वॉज हैविंग मेडिसिन. मेडिसिन मीन्स 16-17 घंटे सोते रहते थे, वो ग्रॉगी से उठते थे. वी हैड, ऑफ कोर्स वी वुड हेल्प हर एंड यू नो वी हैड हेल्पर आल्सो, कि उनको नहलान फहलान, वी वुड बी अराउंड हर, ऑल्दो शी वाज वेरी वेरी इंडिपेंडेंट टिल द लास्ट, शी वाज वेरी इंडिपेंडेंट, यू नो. सो मामा ने उनको, एंड शी वाज वेरी कनेक्टेड इन अ ओन वे, शी वाज सो कनेक्टेड टू गुरुजी, लाइक यू नो देयर वर टाइम्स व्हेन वी वर सिटिंग एंड वी सेड ओ मामा गुरुजी की फ्रेग्रेंस आ रही है, यू नो, समटाइम्स यू सिटिंग इन द मॉर्निंग्स हैविंग टी, मामा कहते वी वुड से फ्रेग्रेंस आ रही है, शी से गुरुजी तो ये बैठे हुए हैं, शी वुड सी गुरुजी, शी वुड. So, and we believed it, of course, you know, because we would feel his presence. Kuch us waqt tumhe pata chal jata hai, we all come to know about it, right, the energies. So, jab ye mama ko sab ho raha tha, mama dawaiyan kha rahe the, man, we are not really into allopath as such, we are more into alternate healing. Unki meher se kabhi itni khas zarurat hi nahi padi kisi cheez ki. To, jab mama dawaiyan khaye ja rahe the, abhi samajh nahi aa raha tha hum kya kare. Although उनकी चेंजेस ज्यादा नहीं आई थी, बिकॉज सोते सोते भी उनको वो कुछ होता था, यू कुड सी दैट. उनकी MRI सब कुछ कराया उनका, मतलब वट एवर पॉसिबल ऑल काइंड ऑफ टेस्ट वर डन, बट दे कुडंट रियली फिगर आउट एंड दे वुड गिव मेडिसिन. आई नो दीज आर लाइक यू नो मोर ऑफ स्लीपिंग टैबलेट्स इज वट आई वुड कॉल इट. सो इट वॉज नॉट अ नाइस फीलिंग. वी आर इन टू लाइक यू नो वी ऑल डन दैट टाइम, वी हैड डन आर्ट ऑफ लिविंग एंड वी वेंट टू मेडिटेशन एंड मामा मेडिटेशन, पापा मम्मी करके सोते थे, तो वी वुड पुट दैट फॉर देम. सो वन डे you know, when I had to come to Bombay because I got only so much of leave and I had to come back for my job, my sister came back and you know, Guruji ke aage baith ke ardaas karte the ki Guruji, I don't know kya hai par mama ki dawai chhodao, but I don't have the guts to tell her that ki dawai chhod do, kyunki kal ko God forbid kuch hoga to main, I won't be able to forgive myself. Sirf Guruji ke aage baith ke har shaam ko hum karte the, I think 4-5 din hue the, and next day when we called up our mother, all these months mama was not picking up the phone, invariably they'll say so rahe hain ya toilet mein hain, but that day
व्हेन आई कॉल्ड अप, मामा पिक अप द फोन एंड शी सेज, बिफोर आई कुड से एनीथिंग, शी सेज, बेटा मैंने सारी दवाइयां डस्टबिन में फेंक दी है. नाउ हु कैन डू इट? ओनली रबों का रब, ओनली रबों का रब. अरदास मालिक से थी और उन्होंने मामा के कैसे मन बदला, क्योंकि मामा वॉज अनफॉर्चुनेट इन टू एलोपैथिक, क्योंकि शी हैड इश्यूज ऑफ माइग्रेन, ब्रैकेक, यू नो, अ लॉट ऑफ इश्यूज, यू नो, हर लॉट ऑफ इश्यूज, एंड शी हैड अ लॉट ऑफ एलोपैथ वंस अपॉन अ टाइम. सो बट शी गॉट इन टू आयुर्वेदा आफ्टर अ वाइल. बट वेन अरदास मालिक से करी तो उन्होंने कैसे एक पल में, और बिलीव मी संगत जी, एवर सिंस शी ड्रॉप दैट, माई माम वॉज 70% बेटर इन लेस देन 15 डेज टाइम. 70% उनको जो ट्विस्ट होता था हाथ नहीं होता था, ऑल दो तो स्टोन गेज जो होता था उनको मे बी 2-3-4 सेकेंड्स का रहता था, वो रहता था. एंड डॉक्टर्स ऑफ कोर्स अनफॉर्चुनेटली, नो ऑफेंस टू एनी बडी, बट आफ्टर अ सर्टन एज दे से हाँ ये ओल्ड एज, एवरी थिंग इज ओल्ड एज इशू, बट आई डोंट बिलीव इन दैट. आई डोंट बिलीव इन लॉट ऑफ थिंग्स बिकॉज व्हेन आई वाज ग्रोइंग अप पीपल से 40 के बाद चश्मा लगेगा, 50 के बाद ये, आई नेवर बिलीव इन दैट, आई नेवर. एंड आई फील ये ओनली मेहर से होता है, विश्वास रखो मालिक पर, वो जरूरी है. और गुरु जी तो सारे लॉज, यू नो, डिफाई कर देते थे सारे लॉज. सो यू नो, हम जो गुरु जी कहते थे, जहां तुम्हारी डॉक्टर्स फेल होते हैं वहां मैं शुरू होता हूँ, और ये हुआ है. हमने देखे हैं पीपल हु हैड पैरालिसिस, हु हैड ब्लड कैंसर, हु कुडंट सी, हु हियर, डेफ, डम, एवरी काइंड ऑफ. गुरु जी की सिर्फ ब्लेसिंग, लंगर प्रसाद, चाय प्रसाद, दैट्स ऑल. तभी कहते हैं उसको पूरा, कहते हैं ना, सिर्फ गुरु को सत्कार देना है, सत्कार और प्यार जितना मिलता है. कहते हैं जब हम गुरु जी कहते थे कि तुम्हें नहीं पता तुम्हें लंगर प्रसाद कितनी आसानी से मिल जाता है, विच इज सो ट्रू. हम कितनी कदर करते हैं, हम सबको पता होगा अपने मन में. कहते थे दूसरे लोक से एक बुरकी के लिए तरसते हैं वो, एक बुरकी, सिर्फ एक ग्राई के लिए, बुरकी इज वन बाइट, एक ग्राई के लिए लोग तरसते हैं. और हमारे रब, रबों के रब ने तो हमें इतने आराम से लंगर प्रसाद दिया, और हमें कितना उसको पहचाना जाना हमें नहीं मालूम. एक है कि अभी कहीं और मन लगता ही नहीं है, जो उनके सत्संग में, बस एक उनसे अरदास रहती है, गुरु जी अपने सत्संग में बुलाते रहो, बस सब हो जाएगा, जिंदगी चल जाएगी. बहुत यू नो टफ टाइम आएंगे, ऐसा नहीं नहीं आएंगे, वो हमारे कर्म. गुरु जी कहते थे कर्मों को तो तुम्हें करना है, बट मैं कहती हूँ वो 10% तो लगते नहीं है, क्योंकि बहुत कुछ हुआ. वी लॉस्ट अ ब्रदर, देन अनफॉर्चुनेटली लॉस्ट अ मदर दिस ईयर ऑन द 2nd of January. टुडे इज 11 months व्हेन वी लॉस्ट अ मदर. इट्स नॉट इजी, इट्स पेनफुल, इट हर्ट्स, आई मिस हर ऑल द टाइम, बट आई नो वो गुरु के चरणों में. इतना पता है कि नो पापा, व्हेन माय डैड वाज स्मॉल, उन्होंने, उनके हाथ में उनकी मदर ने, आई थिंक ही वाज 5 years old, उनके गीता दे दी थी, एंड माय फादर लिव्ड गीता, वी हैव सीन दैट. जब भैया गए थे तो पापा ने एक ही चीज कही, पापा कहते कि वो बहुत अच्छी जगह गया है, वो बहुत खुश है. यू नो यू डोंट बिलीव ऑल दैट, राइट? एक फादर के लिए कहना कि मेरा बेटा गुरु के चरणों में है और बहुत खुश है वहां, तो मैं सेटिस्फाइड. इट टेक्स अ हार्ट, इट टेक्स अ बिग हार्ट टू से दैट, इट्स नॉट इजी, बट वी सीन इट, वी सी इट्स वेरी टफ, बिकॉज यू नो लाइक आई ऑलवेज से कि किसी को भी लूज करना, जान पहचान हो या ना हो, किसी भी, अगर हम कोई भी देखते हैं, यू नो, वी सी अ डेड बॉडी, इट पेन्स यू, राइट? बट दैट्स अ फैक्ट ऑफ लाइफ, वी ऑल हैव टू गो. एंड व्हेन भैया लेफ्ट, अरदास ही, मैंने कहा गुरु जी मुझे ले जाओ, मेरे भैया को वापस कर दो. बहुत अरदास करी उनसे, बट ऐसे इतना तो आई गेस उनको पता है क्या करना है, किसका कितना लिखा है. बहुत एक्सटेंशन, आई एम श्योर, दी भैया की दी थी, क्योंकि भैया को इशू था. वेल दिस इज वे बिफोर ऑब्वियसली 2018, भैया को लिवर इशू था. आई हैड गॉन टू चंडीगढ़. आई विल जस्ट से इन शॉर्ट नाउ, बिकॉज आई थिंक आई एम I'll share some other time in elaborate way, but so भैया को लिवर इशू आया था, एंड इन चंडीगढ़ ही हैड सम फीवर. आई सेड भाई लेट्स गो टू द हॉस्पिटल, ही सेड नहीं, एंड आई वाज गोइंग ऑन माय ड्यूटी टू यूएस, एंड आई वाज कैरिंग हिज रिपोर्ट्स, बिकॉज डॉक्टर्स ने कहा था, चल रहा था उसका इलाज चंडीगढ़ में, ऐसा नहीं है, पर चंडीगढ़ डॉक्टर ने कहा ही हैज टू बी वेरी केयरफुल, वी मे हैव टू लुक एट द ट्रांसप्लांट. When I got all his reports, I took to Delhi because I was heading to Delhi and then onto US. I met the doctors in Delhi and I sent the reports through to a friend of mine who's a radiologist. I said, "ऐसे ऐसे है तो एक अपॉइंटमेंट ले लेना, you know." So he says,
मुझे तो लग रहा है ये ट्रांसप्लांट का केस है, वेरी क्लियर कट. इट डजंट मैटर, वी विल स्टिल. सो आई मेट द डॉक्टर द नेक्स्ट डे. नाउ बिफोर हेडिंग देयर आई कॉल्ड अप माय फादर. इट वाज अ फ्राइडे मॉर्निंग. ऐसे पापा आप भैया को हॉस्पिटल लेके हो? कहते बेटा वो तो नहीं मान रहा है, फिर मंडे को देखेंगे. एंड संगत जी, मेरे मुंह से उस वक्त निकलता है पापा मंडे तक वो जिंदा नहीं रहेगा. आई डोंट नो हाउ आई सेड इट. आई नो गुरु जी ने निकलवाया जो निकलवाना था. एंड मैं रोने लग गई. आई नेवर क्राइड इन फ्रंट ऑफ माई फैमिली. आई व्हेनेवर आई क्राइड, आई क्राइड अलोन विद माई फ्रेंड्स, बट आई नेवर क्राइड. समहाउ आई डोंट ब्रेक डाउन, आई प्रिटेंड टू बी वेरी स्ट्रांग. सो दैट डे आई स्टार्ट क्राइंग एंड आई डैड सेड व्हाट हैपेंड टू यू. आई सेड पापा आप भैया को लेके जाओ हॉस्पिटल, मुझे नहीं पता, आप अभी लेके जाओ. आई कॉल्ड अप माय कजन. आई सेड बंटी भाई बहुत बीमार है, तू उसको तू कहाँ पे है? कहता मैं 5 मिनट्स अवे फ्रॉम योर प्लेस, विच इज़ अगेन नो कोइंसिडेंस, बिकॉज गुरु जी की वहाँ पे कोई कोइंसिडेंस नहीं. गुरु जी कहते थे वो हमारी वो लेख लिखते हैं हमारे. माई कजन केम, ही पिक्ड अप माई ब्रदर. माई ब्रदर वुडंट से येस, बट टू माई कजन ही जस्ट सेड येस, लेट्स गो टू द हॉस्पिटल. दे वेंट टू द हॉस्पिटल, ही वाज स्टेज इन ICU. डॉक्टर सेड उनको कुछ इन्फेक्शन हो गया था, ब्लड में चला गया था उनका इन्फेक्शन, और इट कुड हैव बीन फेटल इफ वी हैडन कम देयर फॉर यू नो नेक्स्ट फ्यू आवर्स. सो गुरु ने जी गुरु जी ने कैसे करा दिया वो सारा भैया. एंड जब मैं डॉक्टर को मिली थी, उन्होंने दिल्ली में जो मिली थी डॉक्टर को, उन्होंने कहा ट्रांसप्लांट कराना है एंड ASAP. आई सेड व्हाट इज योर ASAP डॉक्टर? ही सेज इन अ मंथ्स टाइम. आपको इमोशनली पहले तैयार होना पड़ेगा, दैट्स अ बिग थिंग, देन ऑफ कोर्स फाइनेंशियली एटसेट्रा एटसेट्रा. आई सेड माय ब्रदर विल नेवर लिव अ रेजिमेंटल लाइफ, बिकॉज वंस यू डू अ ट्रांसप्लांट इट्स अ वेरी यू नो यू हैव टू हैव मेडिसिन एट 9:02 और 9:03 और व्हाटएवर द टाइम इज डिसाइडेड. You know, immunity suppressants you have to have. So I know a brother will never live a life like that. So I said, I went to Bade Mandir. I said, Guruji, मेरा भाई तो ये नहीं करेगा. मैं बहुत रोई उस दिन, बहुत रोई. मैंने डॉक्टर से प्लानिंग कर लिया था, okay, I'll give a part of my liver, I'll do whatever you know has to be done. But for parents it would have been tough, of course, and for my brother too. So बहुत अरदास की. मैंने कहा गुरुजी तुसी संभालो, ये साढ़े बस की गल है ही नहीं, मेरा भाई की तो बस की है ही नहीं. Sangha ji, then I think I did my whatever. I went to US, I came back and I went to Chandigarh. My brother was in the hospital for say 20 days in ICU. He was back home. After that, at least 4-5 years, nothing happened to him. Only meher. He went for, yes, he went for satsang. He would, pehle wo jaate the, to jab bhaiya pehli baar Guruji ke paas gaye the, first thing he says, Guruji says, tu dafa ho jao, tu ki lena aaya the. गुरुजी ने किसको कैसे जोड़ना है? अगर भैया को ब्लेस करते तो वो नहीं जाता दोबारा, पर गुरुजी ने जैसे ही कहा दफा हो जा, गुरुजी न्यू अपनी जुड़ जाएगा. एंड भैया सर अब मना किया, अब तो मैं जरूर जाऊंगा. दैट्स यू नो दैट वाज हिज नेचर, दैट्स टिपिकल नॉर्थ इंडियन काइंड ऑफ नेचर, यू नो पंजाबी गाय स्पेशली. सो एंड भैया जुड़ गए गुरुजी से, और हर सांस में भैया के हर सांस में गुरुजी थे. हर सांस वो बातें करते थे गुरुजी से बहुत. तो गुरुजी ने बहुत बार बचाया उनको, जैसे पापा ने शेयर किया था कि उनका उनकी कार ट्रेलर के नीचे चली गई थी. भैया हैड फेल्ट अ हैंड कम इन फ्रंट ऑफ यू नो हिज हेड फोरहेड. सो कौन बचाता है? बचाने वाला वही एक. गुरु जी कहते एक बार जुड़ जाओ ना, एक बंदा तुम्हारी फैमिली से जुड़ जाएगा. मैं पूरी फैमिली क्या, आपके घर में जो काम करते हैं, आपके घर जो आते हैं कि रिमोटली कनेक्टेड हैं, उनका कल्याण करते हैं. और ये हुआ है. आई हर्ड सम सत्संग ऑन इट्स नॉट माइंड, बट समबडी सेड कि उनके घर में कोई सब्जी बेचने आता था जिसको कि आई थिंक कैंसर था उसकी आईज के पीछे या पता नहीं कहीं पे था, और उसको कुछ प्रॉब्लम आ रहा था. बट गुरुजी ने सिर्फ प्रसाद भेज के उसको ब्लेस कर दिया और वो बंदा ठीक हो गया. तो ये क्या है, मतलब रिमोटली कनेक्टेड पीपल ऑल्सो गेट फाइन. इट्स ओनली हिज मेहर, ओनली हिज मेहर. सो आई वुड से वी ऑल आर ब्लेस्ड. कहते थे कि मेरे हुक्म के बिना कोई सत्संग में नहीं आ सकता, और हमने देखे हैं ऐसे केसेस जो लोग दरवाजे खुले हैं फिर भी वो अंदर नहीं आ पाते. वी हैव सीन दैट इट हैपेंड इन चंडीगढ़ आल्सो वंस इन फ्रंट ऑफ अस. सो जब बुला ले आई एटलीस्ट वी फील कान में पड़ जाए तो पहुंच जाओ, तो आपके लिए ही है. अगर नहीं पड़ा कान में तो नहीं है आपके लिए शायद. बट आई नो आई हैव कपल ऑफ सत्संग व्हेन आई हैव गॉन, आई हैव हर्ड थ्रू पीपल, यहाँ सत्संग हो रहा है मैं चली जाती हूँ, मैं माफी मांग लेती हूँ जिनके घर में भी होता है कि मुझे माफ करो, बट इट्स जस्ट दैट आई हर्ड इट, आई हैड टू बी हियर. बस मैं तो क्योंकि फोकस मालिक का, हुक्म मालिक का, सब सब उनका. तो जो है हर सांस, आई वुड से इवन इफ आई डोंट थिंक आई कैन एवर थैंक हिम इनफ, आई कैन नेवर, बिकॉज जो उन्होंने हमें जैसे रखा हुआ है, संभाला हुआ है, यू नो दिस इज समथिंग आई वुड नॉट से एनीबडी कैन अंडरस्टैंड इट, बट यू नीड टू फील इट, एक्सपीरियंस इट.
आई वुड शेयर, आई यू नो एक्चुअली आई स्टार्ट माय सत्संग दैट आई मेट द क्रिएटर, यू नो रियली हिज मेहर. इट्स नॉट दैट आई फील समथिंग अबाउट मी, इट्स ओनली हिज मेहर दैट आई मेट द क्रिएटर. आई जस्ट डिडंट नो दैट टाइम दैट ही वाज द क्रिएटर. आई यूज्ड टू आस्क एज अ किड, आई यूज्ड टू आस्क, आई वांट टू सी द क्रिएटर, आई वांट टू सी द क्रिएटर, आई डोंट नो हु क्रिएटेड दिस ब्यूटीफुल, बिकॉज आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ नेचर, माउंटेन्स एक्सेट्रा. सो ऐसे जिसने ये सृष्टि बनाई है कितना सुंदर होगा वो खुद, जिसने इतनी सुंदर सृष्टि बनाई है ना, कितनी सुंदर. तो जब गुरुजी को मिले तो मैंने कहा हाँ ये हो सकते हैं ना क्रिएटर, और बहुत एक्सपीरियंस हुए. हाँ आई बिलीव ही इज द क्रिएटर, रबों का रब. बस एक गुजारिश मालिक से, बस अपने चरणों में रखना, वहां जोड़ के रखना, तो जिंदगी बहुत सुंदर निकल जाएगी. सो इट्स बिन अ ब्यूटिफुल जर्नी, वी विल शेयर अगेन सम अदर टाइम. थैंक यू सो मच संगत जी, एंड शुक्राना गुरु जी, शुक्राना रबों के रब, मेहर रखना. जय गुरु जी.